तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप ओप्पो रेनो 2F फ़ोन के साउंड प्रॉब्लम को ख़त्म कर सकते हैं। यहाँ पे सेटिंग देख सकते हैं मोनो ऑडियो। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं मैं ओप्पो रेनो 2F का फ़ोन यूज कर रहा हूँ। ऐसे 3 और इम्पोर्टेंट सेटिंग बताऊँगा जिसको करने के बाद आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ सेटिंग कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद अब आपको ओप्पो रेनो 2F का साउंड प्रॉब्लम बढ़ाना है तो सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर मीडिया वॉल्यूम को फुल कर देना है, इससे भी आवाज़ स्लो हो जाता है। उसको करने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना है, देन एसेबिलिटी पे। अब आपको नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा मोनो ऑडियो। यह बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग होता है। यह बंद होगा तो इसको ऑन कर देना। इसको ऑन कर देंगे तो आपका ओप्पो रेनो 2F का साउंड प्रो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। तो अभी सेटिंग करने के बाद बैक आना है, आपको अबाउट फ़ोन में आना है, देन बेस्ट बैक कैनल पर क्लिक करना है। यहाँ पर बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा। अब आपको बैक आना है, बैक आने के बाद एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आपको नीचे आना है, मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग बताता हूँ लास्ट वाला। नीचे आने बाद आपको यहाँ पे एक सेटिंग दिखाई देगा इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसको ऑन करने से आपका साउंड बिल्कुल नहीं आ रहा हो, चाहे आपका स्पीकर फटा हो तब भी ठीक हो जाएगा। तो इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम सेटिंग को ऑन कर लेना है। जब आप यह सेटिंग ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। यही आपको ओप्पो रेनो 2F फ़ोन में 3 इम्पोर्टेंट सेटिंग करना है। इन तीनों सेटिंग को करने के बाद आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। और दोस्तों यदि आप ओप्पो रेनो 2F फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो आई कार्ड एंड स्क्रीन का वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।